यहाँ पर एक 0 ohms का रजिस्टर था जो रिमूव हो चुका है, इसको अभी हम शॉर्ट कर देंगे। कौन कौन बता सकता है ये 0 ohms का रजिस्टर का काम क्या है और इसका रिमूव होने से क्या प्रॉब्लम आता है? जिसको स्कीमेटिक का नॉलेज है वही बता सकता है, जिसको पता है जल्दी से कमेंट करो।